ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم انشاءاللہ تعالی العزیز قرآن مجید کا ساتواں سپارہ اس کا مطالعہ کریں گے اس کے اندر بھی چار پانچ اہم پوائنٹ ہیں جو کہ ہمارے سے متعلقہ ہیں اس میں عبادات بھی ہیں اس میں معاملات بھی ہیں اس میں معاشرت بھی ہے اور اس میں اخلاقیات بھی ہے سب سے پہلی چیز جہاں سے قرآن پاک کے اس سپارے کا آغاز ہوتا ہے وہ انتہائی اہمیت کی حامل چیز ہے وہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ میرے نام کا اثر اور میرے نام کی لاج وہ میرے بندے میری مخلوق اس کو لاج رکھا کرے اور اس کو اہمیت دیا کرے حتیٰ کہ جب میری احکامات اور آیات نازل ہوتی ہیں تو جن کے دل میں میرا درجہ اور رتبہ ہوتا ہے وہ ان کو سن کر اثر لیتے ہیں اور اثر لینے کا ایک اظہار یہ ہوتا ہے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو اور نمی جاری ہو جاتی ہے قرآن فرما رہا ہے وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ جب وہ سنتے ہیں اللہ کی آیات کو جو رسول کے اوپر نازل ہوئی ہیں تو ان کے جو ہیں آنکھیں وہ بہنا شروع ہو جاتی ہیں آنسوؤں سے اس لیے کہ وہ حق کو پہچان لیتے ہیں ہمیں بھی غور کرنا چاہیے کہ قرآن پاک کی کوئی آیت ہم سنتے ہیں تو ہمارے کانوں سے آگے جا کر کیا وہ دل میں بھی اترتی ہے کیا جب کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سنتے ہیں کسی میں عمل کی ترغیب ہوتی ہے کسی میں کسی گناہ سے بچنے کی وعید ہوتی ہے تو کیا ہم واقعی گناہ سے بچنے کا ارادہ اور نیت کرتے ہیں کوئی نیک کام کی اس میں وعدہ اور فضائل ہوتے ہیں تو کیا ہم نیک کام کرنے کی نیت اور ارادہ کر بھی لیتے ہیں تو یہ ہمیں کرنا چاہیے قرآن کا ہم سے یہ مطالبہ ہے کہ جب میری احکامات آئیں میری آیات تم سنو اس کا اثر تمہارا دل لے اسی چیز میں ایک یہ بھی بات شامل ہے کہ جب اللہ کا نام لے کر کوئی بات کہی جائے تو اس کی بھی لاج رکھی جائے اس کو ہم عام الفاظ میں کہتے ہیں اللہ کے نام کی قسم اٹھانا اللہ جل شانہ نے اپنے نام کی قسم کو تو جائز قرار دیا اس کے علاوہ کسی کے بھی نام کی قسم کو اٹھانا اللہ نے جائز قرار نہیں دیا ہم عام طور پر دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں قسمیں کھائی جا رہی ہوتی ہیں بازاروں میں قسمیں کھائی جا رہی ہوتی ہیں تو کچھ قسمیں ہم نے بڑی اہمیت والی بنا دی مثال کے طور پر ماں کی قسم کھانا میں اپنی ماں کی قسم کھاتا ہوں تو بندہ کہتا ہے ماں کی قسم کھا رہا ہے میں اولاد کی قسم کھاتا ہوں یا اولاد کے سر پر ہاتھ رکھ کے قسم کھاتا ہوں یا میں قرآن کی قسم کھاتا ہوں یہ ساری کی ساری قسمیں ہم نے اپنے نزدیک تو اہمیت والی بنا دی ہیں اللہ جل شانہ نے اپنے نام اور اپنے صفات کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم اٹھانے کو منع فرما دیا ہے یہ اللہ ہی کا نام ہے صرف جس کی اتنی عظمت ہے کہ جب اس کے نام کو لے کر کوئی وعدہ کر لیا جائے تو وہ قسم بن جاتی ہے اس کو توڑنا اب ناممکن اور مشکل ہو جاتا ہے اب قسم کی تین قسمیں ہیں سب سے پہلے قسم ہوتی ہے جو یمین لغو کہلاتی ہے جو ہماری زبان پر چڑھی ہوئی قسمیں ہیں مثال کے طور پر دکاندار جب کوئی چیز بیچنے لگتا ہے تو بار بار کہہ رہا ہوتا ہے قسمیں میں نے اتنے کی لی ہے قسمیں میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا قسمیں یہ ہے گھر میں آپس میں بہن بھائی بات کر رہے ہوتے ہیں قسم سے قسم سے قسم سے بیٹا باپ بات کر رہے ہوتے ہیں قسم سے ایسا ہوا قسم اس کو یمین لغو کہتے ہیں یہ اس کی عادت بنا لینے والا شخص گناہگار ہوگا لیکن اگر کبھی ایسے اٹھا لی جس میں اللہ کا نام نہیں لے رہا کہ میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں صرف یہ کہہ رہا ہے قسم سے تو یہ عام طور پر جو بولی جاتی ہے اس کا گناہ نہیں ہے دوسری جو ہے وہ قسم کیا ہے کہ ہم اللہ کا نام لے کر کسی آئندہ کے آنے والے کام کے بارے میں کوئی بات کہیں مثال کے طور پر میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں میں اس گھر میں داخل نہیں ہوں گا میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں میں فلاں شخص سے اب بات نہیں کروں گا آئندہ آنے والے مستقبل میں کسی کام کے بارے میں قسم اٹھانا یہ سمجھ لی اس کو یمین منعقدہ کہتے ہیں اس کو پر قائم رہنا جمنا پورا کرنا اب فرض ہو گیا لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے اگر یہ قسم کسی گناہ کے بارے میں یا قطع رحمی کے بارے میں کھا لی ہے تو اس کا توڑنا فرض ہے
इस कसम को पूरा ना करना फर्ज है। मिसाल के तौर पर एक आदमी कहे कि मैं तो अल्लाह की कसम खाता हूं आइंदा के बाद नमाज अदा नहीं करूंगा। अब जब किसी ने कहा भाई नमाज अदा करो, यार मैंने तो अल्लाह के नाम की कसम खाई है नमाज अदा नहीं करूंगा। भाई तुम अपने वालिद से क्यों नहीं मिलते? भाई मैंने अल्लाह की कसम उठाई थी मैं वालिद से आइंदा नहीं मिलूंगा, मैं भाई से नहीं मिलूंगा। तो कतअ रहमी की कसम उठा ली, किसी तरह की भी गुनाह के काम करने की कसम उठा ली। इस कसम का तोड़ना जरूरी है और इसका कफारा देना जरूरी है। अब बात करते हैं इसका कफारा है क्या। तो कुरान बताता है कि सबसे पहली चीज क्या है, फकफारतुहु इत्आमु अशरति मसाकीन मिन औसति मा तुत्इमून अहलीकुम। 10 मस्कीनों को खाना खिलाना उस स्टैंडर्ड का जो तुम घर में खुद खाते हो। अगर तुम्हें खाना खिलाने की ताकत नहीं है औ किस्वतुहुम, तो फिर 10 मस्कीनों को कपड़े दे दो। अगर इसकी भी नहीं है तहरीरु रकबा या गुलाम आजाद कर दो। अगर ये तीनों चीजें तुम नहीं कर सकते गुर्बत की वजह से, माल ना होने की वजह से, तो उज़र है, तो फिर क्या करो, फमल्लम यजिद फसियामु सलासति अय्याम, 3 दिन के लगातार रोजे रखो। ये समझ लीजिए कसम मामूली चीज नहीं है, इसे उठाना नहीं चाहिए। अगर उठा लिया जाए तो इसकी पासदारी और लाज रखनी चाहिए। और अगर तोड़ दें गुनाह के काम पर खा ली, कतअ रहमी पर खा ली, तो तोड़ना लाजिम। और अगर इसको तोड़ा जाएगा किसी भी वजह से तो उसका कफारा देना लाजिम। और कफारा 3 सूरतें आपको बता दी हैं, इन सूरतों के मुताबिक इसको पूरा करना चाहिए। एक और पॉइंट जो है वो यहां पर ये बयान किया गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन्नमल खमरु वल मैसिरु वल अनसाबु वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमलिश शैतान। शराब पीना, मुआशरे में आज हम देखें कि नशा बढ़ता चला जा रहा है। इस नशे से बड़े तो क्या, अब बच्चे भी महफूज नहीं रहे। तो हमें इस कुरान ने हमें इसका तरीका सिखाया कि अगर किसी कौम में या किसी फर्द में बुराई जन्म ले चुकी हो, जड़ पकड़ चुकी हो, तो उसकी इस्लाह कैसे करनी है। उसकी इस्लाह ये करनी है कि कुरान पाक जब नाजिल हो रहा था तो अहले मक्का और दुनिया में शराब पी जाती थी, तो आहिस्ता आहिस्ता फरमाया गया, यस अलूनका अनिल खमरि वल मैसिर, या आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, आप फरमा दीजिए। इसके अंदर कुछ खैर भी है लेकिन इसका शर इसकी खैर पर गालिब है। थोड़ी सी बुराई बयान करके दिल को दूर किया। फिर आगे इरशाद फरमाया, ला तक़रबुस सलात व अंतुम सुकारा, जब हालत शराब में हो तो इबादत के करीब मत आओ। और फिर ये दर्जा बदर्जा सहाबा के दिल में और आया कि ये कोई बुरी चीज है, तरीका सिखाया जा रहा है। तीसरी चीज फरमा दी वाज़े तौर पे, रिज्सुम मिन अमलिश शैतानी फजतनिबू, बच जाओ, ये हराम है, शैतान का अमल है, ये रिज्स है, नजस है। तो अगर हम देखते हैं खुदा ना खास्ता हमारे किसी घर के फर्द में, किसी बड़े में नशे की आदत आ चुकी है, जुए की आदत आ चुकी है, या नमाज छोड़ने की आदत आ चुकी है, या कोई भी बुराई है, झूठ बोल देता है, तो उसका तरीका यह है आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत से उसके अंदर से इस बुराई को निकालना। लेकिन अगर हमारे घर में छोटा मौजूद है तो उसके लिए यह तरीका बिल्कुल नहीं है। उसके लिए पहले दिन से सख्ती करना और उस सारे के सारे मामले को उसी वक्त में खत्म करना जरूरी है। या हम उल्टा हिसाब कर देते हैं कि कोई बात नहीं, बच्चे ने झूठ बोला है तो कोई बात नहीं, अभी बच्चा है, बच्चा किसी की चीज उठा के ले आया, चोरी की है, कोई बात नहीं, अभी बच्चा है। बच्चे ने खुदा ना खास्ता जुआ लगाया, वो घर पैसे लेकर आया, माँ को पता चला, बाप को पता चला, कोई बात नहीं, अभी बच्चा है। याद रखिए यही इसके पक्का होने की बुनियाद बन जाएगा। लिहाजा जो बचपन है की और जो तरबियत है उसका तरीकाकार और है, वो ये है कि जड़ पकड़ने ही ना दे बुराई को। और जो बड़े खराब हो चुके हैं उनके लिए तरीका ये है कि मोहब्बत से, शाइस्तगी से, नरमी से, तरीकों से उसको वापस लाया जाए। बहरहाल हमारे घरों में जितनी बुराइयां हैं इसकी फिक्र करना सरबराहे इदारा के जिम्मे है, और हाथ और हिम्मत छोड़ के नहीं बैठना कि हम ये क्या करें। नहीं, आप कर सकते हैं, जो आप कर सकते हैं वो करना शुरू कर दें, लेकिन तरीकाकार ये इख्तियार करें, बड़ों के साथ नरमी और शफकत, छोटों के साथ बहरहाल सख्ती के साथ, ताकि उनके अंदर ये बुराई जड़ ना पकड़ सके। तीसरी चीज जो है वो इस बारे में बयान फरमाई गई कि कुछ ऐसे मकामात हैं जो मकामात इबरत हैं, उनको जाकर देखना
और कुछ मकामात सियाहत हैं उनको भी जाकर देखना। मकाम सियाहत से अल्लाह की बड़ाई दिलों में आएगी। कुल सीरू फिल अर्ज, आप फरमा दीजिए इनको, कहिए जमीन में फिरो, घूमो, तुम्हें पता चले अल्लाह की सरजमीन कितनी बुलंद है, कितने बड़े हैं। बड़े बड़े पहाड़ देखोगे, अल्लाह की किबरियाई पर यकीन आएगा। खूबसूरत मनाजिर देखोगे, अल्लाह के हुस्न जमाल और उसकी बनाई हुई जन्नत का एक झलक और नज़ारा यहाँ पर तुम्हारे सामने आएगा। और जो इबरत की जगह है वहाँ पर इबरत के लिए जाओ कि ये वो लोग हैं ये जिनकी न टेक्नोलॉजी ने इनको बचाया, न इनकी कसरत ने इनको बचाया, न इनके माल ने इनको बचाया, न इनकी जायदादों ने इनको बचाया, बल्कि इयमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु। अगर तुम्हें कोई तकलीफ आएगी अल्लाह के अलावा कोई उसको दूर नहीं कर सकता, ये अकीदा पुख्ता हो जाएगा। वही अमसस्का बिखैरिन, और अगर तुम्हें कोई खैर पहुंचाने का अल्लाह इरादा फरमा दे तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें उससे नहीं रोक सकती। इसका यकीन बनाने के लिए जमीन के मकामात पर जाना, अल्लाह ने जो मकामात सैर के लिए बनाए वहां पे सैर करना, और जो इबरत के लिए बनाए उनसे इबरत हासिल करना, ये कुरान की रहनुमाई है कि हमें इससे रहनुमाई लेनी चाहिए। अगली जो चीज है वो क्या चीज है कि सब नेमतें अल्लाह की अता करदा हैं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत उन नेमतों को ले लें तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। अल्लाह फरमा रहे हैं कुल अराइतुम इन अखदल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व खतम अला कुलूबिकुम, बताओ ना अगर तुम्हारी आईसाइट वीक होना शुरू हो जाए, तुम्हारी आंखों की ताकत देखने की कुव्वत बसारत वो कम होनी शुरू हो जाए, कभी ऐसा हो कि आंखें अंधेरा ही आ जाए, अगर तुम्हारे कानों के सुनने की समाअत कमजोर होना शुरू हो जाए, और इससे भी बढ़कर अगर तुम्हारी सोचने की समझने की और फैसला करने की कुव्वत को हम कमजोर कर दें तो तुम तो बेवकूफ बन जाओगे, तुम तो ऐसे आम बन जाओगे लोग हर कोई तुम्हें धोखा देंगे। तो मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम भी, अल्लाह के अलावा कौन है जो इन चीजों की हिफाजत कर सकता है। लिहाजा अल्लाह जल्ल शानू को कई इन नेमतों का शुक्र अदा करना, अल्लाह के सामने झुकना और इसकी अल्लाह की तारीफ और शुक्र अदा करना इन नेमतों में इजाफे का बाइस बन जाएगा। लेकिन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरी अता करदा नेमतों पर मेरा शुक्रिया अदा करोगे, घर बार औलाद कितनी नेमतें अल्लाह ने दी, आंखें और जो है कान और दिलो दिमाग, तो अल्लाह इन नेमतों में इजाफा फरमा देंगे। आखिरी बात जो इस सिपारे के अंदर है वो बड़ी अहम है, वो ये है कि जब आपका एक मौकफ हो, आपका एक नज़रिया हो, उसके खिलाफ नज़रिए वाले लोग भी मौजूद होंगे, आपकी किसी सियासी जमात से वाबस्तगी है, दूसरे आदमी की किसी दूसरी सियासी जमात से वाबस्तगी है, आपका अपना एक मसलक है, दूसरे आदमी का एक अलग मसलक अगर है, तो आपस में जब गुफ्तगू करें तो गुफ्तगू के अंदर दलाइल तो होने चाहिए, गाली गलोच नहीं होनी चाहिए। इसलिए कि अगर आप हक पर भी हुए और आपने दूसरे के नज़रिए या दूसरे के जो है जो मजहबी शख्सियात हैं या उसके नज़दीक एतकाद वाली शख्सियात हैं उनको गालियां निकालनी शुरू कर दी तो वो आपके सही लोगों को गालियां निकालेगा। कुरान कहता है कि तुम लोग वला तसुब्बुल्लज़ीन यदउन मिन दूनिल्लाह, तुम कभी भी उन लोगों को जिनको ये अल्लाह के अलावा पुकारते हैं गालियां मत निकालो। فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ, ये अल्लाह को गालियां निकालनी शुरू कर दे के बगैर इल्म के। एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बड़ा ही बदबख्त है वो इंसान जो अपने बाप को गाली निकाले। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाप को कौन गाली निकालेगा, फरमाया जो किसी दूसरे के बाप को गाली निकालेगा वो जवाब में इसके बाप को गाली निकालेगा, तो यही सबब बना अपने बाप को गाली पड़वाने का। लिहाजा हमने इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है, अपने नज़रिए को, अपने अकीदे को, अपनी सियासी वाबस्तगी को आसान अंदाज से दलाइल से दूसरे को कायल करने की कोशिश ज़रूर करें, लेकिन इस गुफ्तगू के अंदर ताना तशनी गाली गलोच हरगिज़ नहीं लानी चाहिए। अल्लाह जल्ल शानहु हमें कुरानी अहकामात के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए।